क्या हुआ जब नमरूद ने अपने आप को खुदा कहा? तो दोस्तों, नमरूद वो शख्स था जो लोगों पर बड़ा ही जुल्म किया करता था और खुद को खुदा मानता था। ऐसे ही एक बार नमरूद ने अपने आप को खुदा कहा तो अल्लाह ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। लेकिन नमरूद कहने लगा, मैं लोगों को आजाद करके उन्हें जिंदगी देता हूँ और सजा देकर उनको मौत देता हूँ, तो इसीलिए मैं खुदा हूँ। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा अल्लाह सूरज को मशरिक से निकालता है, अगर तू खुदा है तो निकाल सूरज को मशरिक से। ये सुनने के बाद नमरूद की बोलती बंद हो गई और एक बड़ी सी आग जलाई जो कि इतनी बड़ी और गर्म थी कि उसके ऊपर से कोई परिंदा भी जाता तो जलकर राख हो जाता और कोई भी उस आग के करीब तक नहीं जा रहा था। लेकिन नमरूद ने एक उबलेल में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बैठाकर उस आग में जोर से फेंका तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम अभी रास्ते में ही थे कि पानी का फरिश्ता और जिब्राइल अलैहिस्सलाम आ गए और कहने लगे, अल्लाह के नबी हुक्म दीजिए, हम इस आग को बुझा देंगे। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर अल्लाह का हुक्म है तो ठीक है, वरना मुझे तुम्हारी नहीं सिर्फ अल्लाह की जरूरत है। इतने में अल्लाह का हुक्म हुआ, ऐ आग इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर सलामती के साथ ठंडी हो जा, और वो आग इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए गुलजार और ठंडी हो गई।